आज मैं बना रही हूँ गोभी के पराठे। और गोभी के पराठे बनाने के लिए मैंने एक पैन में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल तेल डाला, उसके बाद से थोड़ा सा जीरा चटकने दिया, उसके बाद से ग्रीन चिली और गार्लिक उसको भी मैंने थोड़ा सा सौते कर लिया है। इसके बाद से मैंने लिया है एक हाफ कट किया ऑनियन, उसको भी हल्का ब्राउन होने तक मैंने फ्राई किया है। इसके बाद से मैंने डाले यहाँ पे मसाले में मैंने डाला हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और मसालों को मैंने अच्छे से पकने दिया है। इसके बाद से मैंने डाला था यहाँ पे गोभी, और गोभी को भी अच्छे से पकाने के बाद से स्टफिंग मेरा तैयार हो गया। और लास्ट में मैंने डाला था धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती डालने के बाद से मेरा स्टफिंग तो रेडी हो गया है। अब मैं यहाँ पे लगा रही हूँ आटा। आटे के लिए मैंने लिया गेहूं का आटा 2 कप। इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा अजवाइन, नमक, तेल, अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ। इसके बाद से पानी डाल के एक सॉफ्ट डो मैं तैयार कर रही हूँ। यहाँ पे ना मैं पराठा बना रही हूँ, तो जब तक पराठे में से वो स्टफिंग फट के बाहर ना आए ना, तो पराठे का मजा नहीं आता। तो यहाँ पराठा हो गया है रेडी। आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा।